हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विक्रम कुमार और आप देख रहे हैं मेरा ब्लॉगिंग चैनल विक्रम कुमार। तो आज की वीडियो में हम कुछ अलग चीज दिखाने वाले हैं। जैसे कि मेरा कार था Hyundai सेंट्रो, आप एक वीडियो में देखे थे जिसमें अपना कार चला रहे थे। तो उसके बाद हम मेरा एसी का जो है उसमें कूलिंग कम होने लगा है। इसका कंप्रेसर सब ठीक है, पर इसमें गैस डलवाना है। 2 LP और HP दोनों 2 गैस होता है, वो डलवाना है। और फैन चलता है, फैन में जो हवा आता है उसका जो एयर फिल्टर होता है उसको चेंज करवाना है, जिससे कूल हो और अच्छा हवा है। पर देखिए, जैसे कि इसका लगभग 1 साल में उसको साफ करवाया जाता है और नहीं तो फिर चेंज भी करवाया जाता है। पर हम लोग उसको लगभग 9 साल से नहीं करवाए, तो बहुत दिक्कत हो जाएगा और धीरे से खराब भी हो जाएगा अगर ऐसा ही चलते रहा तो इसीलिए हम उसको आज रिपेयर या फिर जो बनेगा तो ऐसी 9 की वजह से इसको अभी चेंज करा रहे हैं। I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live. अभी देख सकते हैं आप, यहाँ पे वर्कशॉप में पहुँच चुके हैं हम Hyundai के, जो कि रामगढ़ में है। तो अब आपको दिखा देते हैं हमको क्या क्या करवाना है। यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हैं एसी का जो क्लीनिंग है, पूरा क्लीनिंग, जिसका 3200 के अप्रॉक्स में लग जाएगा। और फिर हमको अपने कार को वॉश करवाना है, क्लीन करवाना है, जो कि वैक्यूम क्लीनर से क्लीन करेंगे वो लोग। और एंटी रस्ट पेंट करवाना है और साइलेंसर को वेल्ड करवा के जो फट गया है उसको ठीक करवाना है गैस वेल्डिंग से। और उसके बाद साइलेंसर पे भी एक कोट करना है, जिसके थ्रू वो उस पर भी रस्ट न लगे, जो कि पहले नहीं करवाए थे तो रस्ट लग गया था तो फट गया था। तो अब वैसा कोई दिक्कत नहीं होगा। और वैक्यूम क्लीनर से अंदर इंटीरियर क्लीनिंग करवाना है और इंटीरियर डैशबोर्ड पॉलिश करवाना है। तो देखिए, वहाँ पे भी मेरा कार का काम हो रहा है। पर एक चीज़ अच्छा नहीं लगता है ये शोरूम में। पहले जहाँ पे शोरूम में जाते थे वहाँ पे अंदर जाने दिया जाता था, अब ज़्यादा परमिशन नहीं है। जैसे हमको तो परमिशन नहीं मिल रहा है, पर जैसे कोई है तो उन लोग को मिल जाता है। कि यहाँ पे मेरा एसी का खुल गया, क्योंकि इसमें एयर फिल्टर एसी का नहीं होता है, तो यहाँ पे पूरा इसको खोलना पड़ता है। ऊपर से आप देख सकते हैं, यहाँ से खोल के बोनेट से आगे LP और HP जहाँ पे लिखा हुआ रहता है गैस सिलेंडर का टैंक फिल करने वाला जो नॉज रहता है, नॉब, उस जगह से खोल के यहाँ तक सब खोल के हटा दिया गया। उसको इंटीरियर से क्लीन किया जा रहा है। Be carefree lately, yeah. Just picking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Count like the holy clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं साइलेंसर पे सिल्वर कलर का एक कोटिंग दिख रहा है, वही है एंटी रस्ट, जो कि साइलेंसर के लिए रहता है स्पेशली। और बाकी जगह पे रबर पेंट हुआ है, जो कि एंटी रस्ट पेंट करते हैं उसको। तो अभी सब काम हो चुका है, अब यहाँ से निकलना है और घर जाना है। But that's alright. Hush. तो आप
आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके बताएं। आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और मेरे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए वेट कीजिएगा, मतलब आगे जो वीडियो डालेंगे वो इनबॉक्स खोल के नहीं, मतलब वेट ऐसा ही कीजिएगा। और चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर मेरे चैनल का कंटेंट आपको अच्छा लगता होगा तो।